द सॉलिटरी रीपर बाय विलियम वर्ड्सवर्थ। ये जो पोम है सॉलिटरी रीपर, ये एक इंग्लिश रोमांटिक पोइट विलियम वर्ड्सवर्थ के द्वारा लिखी गई है एंड इट इज़ वन ऑफ हिज बेस्ट नोन वर्क। सबसे बेस्ट कामों, सबसे बेस्ट पोम्स में से एक है ये। एंड this poem, Solitary Reaper, is a ballad. It was written in 1805 and published in 1807. And this poem is 32 lines poem divided into 4 octaves. Octaves means 8 line stanzas. ठीक है। विलियम वर्ड्सवर्थ जो थे वो पोइट्स लॉरिएट भी थे। देखो ये जो पोइट हैं विलियम वर्ड्सवर्थ, इनका एक एक्सक्लूसिव वीडियो बनाएंगे। और अभी फ़िलहाल हम लोग देखते हैं विलियम वर्ड्सवर्थ की पोम सॉलिटरी रीपर। सॉलिटरी रीपर क्या होता है? सॉलिटरी मीन्स सिंगल, लोनली, अकेला। और रीपर क्या होता है? रीपर मीन्स एनी पर्सन हु इज़ कटिंग डाउन एंड गैदरिंग द क्रॉप, तो उसको बोलेंगे रीपर। तो वही एक कह सकते हैं थीम है पोम का। एंड दिस पोम वॉज इंस्पायर्ड बाय हिज सिस्टर डोरथी स्टे एट अ विलेज। जब ये स्कॉटलैंड में रुकी थी सितंबर 1803 में, वहीं से विलियम वर्ड्सवर्थ को इंस्पिरेशन मिली ये पोम लिखने की। Solitary Reaper is one of the Wordsworth's most famous post lyrical ballads lyrics. लिरिकल बैलेड में से एक, लिरिकल बैलेड्स की जो पोम्स थी उन्हीं में से एक है ये सॉलिटरी रीपर। एंड द कलेक्शन लिरिकल बैलेड वाज पब्लिश्ड इन 1798 विद 23 पोम्स। लिरिकल बैलेड में टोटल 23 पोम्स थी, जिसमें से 19 वर्ड्सवर्थ ने लिखी थी एंड 4 बाय हिज वेरी गुड फ्रेंड विलियम वर्ड्सवर्थ, सॉरी कॉलरिज। और जो लिरिकल बैलेड है उसका जो सेकेंड एडिशन था, इट वाज पब्लिश्ड इन 1800 एंड द फेमस प्रीफेस वाज एडेड। 1800 वाले जो एडिशन था उसमें फेमस प्रीफेस ऐड हुआ था, और जो थर्ड एडिशन था 1802 वाला, उसमें अपेंडिक्स ऑन पोएटिक डिक्शन वाज एडेड। वन मोर एडिशन केम इन 1805। दिस ईयर 1798 जिसमें पब्लिश हुआ लिरिकल बैलेड, दिस ईयर मेक्स द बिगिनिंग ऑफ द रोमांटिक मूवमेंट एंड द डेथ ऑफ द क्लासिकल वन। ऑलराइट, लेट्स स्टार्ट द पोम। Behold her single in the field. Behold means look. Behold her single in the field. एक गर्ल की बात हो रही है स्कॉटलैंड के एक फील्ड में, जो कि क्रॉप काट रही है, उसको गैदर कर रही है और साथ में एक गाना गुनगुनाती जा रही है। तो पोइट जो है वो उस गर्ल को देख करके कह रहा है कि बिहोल्ड, बिहोल्ड मीन्स लुक एट हर सिंगल इन द फील्ड, अकेली फील्ड में। यॉन, यॉन मीन्स ओवर देयर, लुक ओवर देयर अ सिंगल गर्ल इन द फील्ड। सॉलिटरी, सॉलिटरी मीन्स अलोन, अकेले। हाईलैंड लास, हाईलैंड मीन्स mountain, a hilly area. तो हाईलैंड लास, लास मीन्स यंग गर्ल। अ गर्ल इज इन द फील्ड, अ हाईलैंड लास। बिहोल्ड हर, उसको देखो। रीपिंग एंड सिंगिंग बाय हर सेल्फ, वो क्या कर रही है? शी इज़ कटिंग एंड गैदरिंग द क्रॉप एंड सिंगिंग बाय हर सेल्फ, अपना काम करती जा रही है और गाना गुनगुनाती जा रही है। अब पोइट्स कहते हैं कि स्टॉप हियर और जेंटली पास। देखो कह रहे हैं कि इसको डिस्टर्ब नहीं करो, या तो रुक के देख लो, उसको सुन लो, उसका गाना सुन लो, और जेंटली पास, या तो चुपचाप निकल जाओ। अलोन शी कट्स एंड बाइंड्स द ग्रेन, अकेले वो क्या कर रही है? कट कर रही है अपनी क्रॉप्स और बाइंड कर रही है ग्रेन को। एंड सिंग्स अ मेलनकॉली स्ट्रेन, मेलनकॉली मीन्स सैड, स्ट्रेन मीन्स सॉन्ग, लिरिक। तो अपना काम करते हुए वो एक सैड सॉन्ग गा रही है। Then the poet says, "Oh, listen for the veil profound. Oh, listen for the veil profound." Veil profound means uh, the deep valley. Oh, listen for the veil profound is overflowing with the sound. अब पोइट कह रहे हैं कि जो पूरी डीप वैली है वो ओवरफ्लो कर रही है इसी सॉन्ग के साउंड से। पूरी वैली में ये साउंड जो है वो सुनाई दे रहा है। उस वही एक आवाज़ है जो आ रही है पूरे वैली में। नो नाइटिंगेल डिड एवर चैंट मोर वेलकम नोट्स टू weary bands of travelers in some shady haunt among Arabian sands. अब पोइट कह रहे हैं कि कोई भी नाइटिंगेल आज तक इतना ब्यूटीफुल सॉन्ग नहीं गाया है। मोर वेलकम नोट्स टू weary bands. Weary bands means the uh, the tired group of travelers
जो वहाँ से निकलते हैं अरेबियन सैंड से, तो उनके लिए नाइटिंगेल ने भी कभी इतना ब्यूटीफुल सॉन्ग नहीं गाया। अ वॉइस सो थ्रिलिंग नेवर वॉज हर्ड, इतनी ब्यूटीफुल वॉइस कभी नहीं सुनी गई in springtime from the cuckoo bird, not even in the springtime from the cuckoo bird, breaking the silence of the seas among the farthest hybrids. अब क्या है कि ये जो सॉन्ग है, दिस सॉन्ग इज ब्रेकिंग द ओशियन साइलेंस among the remote Scottish islands. Will no one tell me what she sings? क्या मुझे कोई बताएगा कि ये क्या गा रही है? Perhaps the plaintive numbers flow. देखो पोइट को समझ नहीं आ रहा कि वो क्या गा रही है अदर लैंग्वेज में, लेकिन उसके टोन से, म्यूज़िक से समझ रहे हैं और गेस कर रहे हैं कि परहैप्स द प्लेंटिव नंबर्स फ्लो। शायद जो ये गा रही है वो प्लेंटिव मीन्स सैड, कुछ दुख भरा गुनगुना रही है। फॉर ओल्ड अनहैप्पी फार ऑफ थिंग्स, शायद कुछ पुरानी अनहैप्पी यादें, एंड बैटल्स लॉन्ग अगो, या कुछ एंशियंट बैटल्स जिनको याद करके ये गुनगुना रही है। और इज़ इट सम मोर हम्बल ले फैमिलियर मैटर ऑफ टुडे, या तो आज ही इसके साथ में कुछ रेगुलर डे टू डे जो पेन्स और सॉरोज होते हैं, कुछ ऐसा कुछ हुआ है। सम नेचुरल सॉरो, लॉस और पेन दैट हैज़ बिन और मे बी अगेन, आज हुआ है या पहले कभी हो चुका है या आगे भी हो सकता है, ऐसा कुछ याद करके वो ये दुख भरा सॉन्ग गुनगुना रही है। वॉट एवर द थीम द मेडन सांग, कोई भी थीम हो इस सॉन्ग की जो इस लड़की ने गाया है। एंड इफ़ हर सॉन्ग कुड हैव नो एंडिंग, एज इफ़, ऐसा लग रहा है कि इस सॉन्ग की कोई एंडिंग नहीं है। आई सॉ हर सिंगिंग एट हर वर्क, मैंने देखा कि द गर्ल इज़ डूइंग हर वर्क, क्या कर रही है? शी इज़ बेंडिंग एंड कटिंग द क्रॉप विथ सिकल। सिकल एक एग्रीकल्चरल टूल है जिससे वो अपनी फसल काट रही है और उनको बांध रही है। आई सॉ हर सिंगिंग एट हर वर्क एंड ओवर द सिकल बेंडिंग, she is bending and cutting the crop with sickle. I listened motionless and still. मैं चुपचाप खड़ा होकर के motionless, बिना उसको कोई डिस्टर्ब किए मैंने उसका सॉन्ग सुना। And as I mounted up the hill, और फिर जब मैं आगे बढ़ा, the music in my heart I bore long after it was heard no more. Long after it stopped hearing, जब मैं इसको सुनना मैंने बंद कर दिया, ये आवाज़ मेरे कानों में आना बंद हो गई, फिर भी स्टिल आई एम कैरिंग दिस सॉन्ग इन माई हार्ट, उसकी आवाज़ जो है, उसका गाना जो है वो अभी भी मैं अपने हार्ट में कैरी कर रहा हूँ। लॉन्ग आफ्टर इट वॉज हर्ड नो मोर, अब मुझे सुनाई नहीं देता, टाइम हो गया उसको सुने हुए, लेकिन फिर भी आई कैन हियर दिस साउंड इन माई हार्ट। दैट्स इट अबाउट द सॉलिटरी रीपर। कुछ और स्पेशल नहीं है इस पोम में, इतना ही कंटेंट अगर आप प्रिपेयर कर लेते हैं, दिस इज़ इनफ फॉर योर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स। और विलियम वर्ड्सवर्थ पे एक एक्सक्लूसिव वीडियो आई विल मेक। थैंक यू।